अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम बात करेंगे कि ओपन पोर्स क्यों आते हैं। ठीक है, स्किन इज द लार्जेस्ट ऑर्गन ऑफ द बॉडी। जैसे कि हमारा लिवर है, किडनी है, इसी तरह से जो स्किन है वो भी हमारी बॉडी का एक लार्जेस्ट ऑर्गन है जिसकी केयर करना भी हमारा फर्ज। पोर्स दो तरह के मकसद के लिए होते हैं। एक वो जिनमें से ऑयल निकलता है, ठीक है, सेबम प्रोड्यूस होता है जो कि हमारी स्किन को ड्राई होने से रोकता है, मॉइस्चर मिलता है। और स्वेटिंग जो है ना वो हमारी बॉडी टेम्परेचर बैलेंस करने के लिए ज़रूरी होता है। अब सेकंड की बात कर लेते हैं। सेकंड जो है ना वो इस वजह से पोर्स आते हैं। एक तो एंटी एजिंग की वजह से, ठीक है, अगर आपकी स्किन जो है ना एंटी एजिंग की तरफ जा रही है तो आपको पोर्स आएंगे। उसके अलावा सन डैमेज की वजह से कि आपका धूप में जो है ना वो आना जाना ज्यादा है, ठीक है, आप हीट में रहते हैं। उसके बाद हेयर ग्रोथ की वजह से कि जिस जगह से पोर्स ज्यादा हो रहे हैं वहां पे हेयर ग्रोथ भी हो रही है, ठीक है, वहां से बाल जो है ना वो निकलना शुरू हो जाते हैं, नुमाया हो जाते हैं। उसके बाद कुछ जेनेटिक इशूज होते हैं जिसकी वजह से जो है ना वो आपको पोर्स होते हैं। उसके अलावा हार्मोनल इशूज की वजह से भी आपके पोर्स जो है ना वो बड़े हो जाते हैं। अब इन पोर्स की वजह से क्या क्या इश्यूज है ना वो आपको फेस करने पड़ते हैं, इसके बारे में बात कर लेते हैं। ठीक है, पोर्स की वजह से सबसे पहले तो आपके ब्लैक हेड्स बहुत ज्यादा हो जाते हैं, ठीक है, क्योंकि आपके पोर्स जो है ना वो ओपन होते हैं तो उसकी वजह से आपकी स्किन के अंदर डस्ट चली जाती है। आप मेकअप का इस्तेमाल करते हैं तो आपका मेकअप जो है ना वो आपकी स्किन में चला जाता है, ठीक है, और मेकअप जो है ना वो ज्यादा देर तक फेस के ऊपर रखने से आपकी स्किन के ऊपर बहुत ज्यादा इश्यूज भी हो जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए कोशिश किया करें कि जितनी जल्दी हो सके आप मेकअप को रिमूव कर लें, ठीक है, ताकि आपकी स्किन में एक्ने और इन सारे। अच्छा, एक चीज आप हमेशा माइंड में रखें कि जो पोर्स होते हैं ना वो कभी भी बंद नहीं होते, क्लोज नहीं होते, लेकिन हमेशा जो है ना वो मिनिमाइज जरूर होते हैं, ठीक है, श्रिंक हो जाते हैं, मिनिमाइज होते हैं, लेकिन बंद कभी भी नहीं होते। अब यह है कि अपनी स्किन को हेल्दी रखने के लिए, नीट एंड क्लीन रखने के लिए, शाइनिंग के लिए, अपनी स्किन में ग्लो प्रोवाइड करने के लिए ये चीज़ ज़रूरी है कि आप अपनी जो डेली की रूटीन है उसमें आप फर्स्ट तो ये है कि आप फेस वॉश का इस्तेमाल करें, ठीक है। फेस वॉश है ना वो आपने 2 बार यूज़ करना होता है, मॉर्निंग और इवनिंग में, ठीक है। उसके बाद यह है कि सन ब्लॉक का इस्तेमाल लाजमी रखें। अगर आप सन ब्लॉक का इस्तेमाल नहीं कर रहे तो फिर आपकी स्किन जो है ना वो डैमेज होने से कोई भी नहीं रोक सकता, ठीक है। एक सन ब्लॉक ही होता है जो आपकी स्किन को डैमेज होने से रोकता है, पोल्यूशन से, डस्ट से, ठीक है। थर्ड ये है कि अपनी स्किन की जो रूटीन है उसमें आप स्क्रबिंग का इस्तेमाल लाजमी करें। एक्सफोलिएशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है, ठीक है।